फाइनली हमने इसका गियर खोल लिया है। ठीक है, मैं इसकी क्लच प्लेट दिखा देता हूँ आपको कि क्या दिक्कत आ रही थी इसमें। जो पेडल हार्ड हो रहा था, देखो ये फिंगर इसके कट चुके हैं। इसका फिंगर जो है, फिंगर ये गर्म होने पे हार्ड हो रहे थे। ये इसकी क्लच प्लेट है, ये इसकी प्रेशर प्लेट है। इसके जो फिंगर है ना, फिंगर दिख रहा है कटे हुए, ये गर्म होने के बाद हार्ड हो रहे थे। हमने ये गियर बॉक्स खोल दिया है इसका। इसका गियर बॉक्स हमने अलग नहीं करा। क्यों नहीं करा? क्योंकि ये क्रॉस मेंबर भी खोलना पड़ता है इसके लिए। अगर इसको पूरा नीचे उतारते हैं तो गियर बॉक्स को, तो इसलिए हमने इसको यहीं पे दूर कर दिया है थोड़ा सा खोल के। और यहाँ से कलेज हम फिट कर देंगे। अब आप सोच रहे होंगे फिट करेंगे तो सेंटर कैसे मिलाएंगे? क्लच का सेंटर भी मिलाना पड़ता है क्योंकि गियर बॉक्स लगाने के लिए। तो उसके लिए भी हमने एक जुगाड़ लगाया है। ये क्लच है हमारी नई, इसको लगाएंगे हम। तो हमने इसका सेंटर पहले से ही सेट कर दिया है, टाई क्लिप से बांध दिया है और क्लच पूरा पहले से ही सेट कर दिया। ठीक है भाइयों, अब हम इसको फिट कर लेते हैं। चलिए हमारी ये कर दी हमने फिट क्लच। ये देखो टाई बांधी इसमें, यहाँ पर ये टाई बांध के इसको फिट कर दिया है। अब इस टाई को हम काट के निकाल देंगे इसको। देखो, इसको काटी एक साइड से और इस टाइप से निकाल दी। ये हो गई हमारी क्लच एकदम फिट। अब गियर लगाएंगे इसका। ये हो गई हमारी क्लच पे डाल के कंप्लीट गाड़ी, एकदम ओके, बहुत बढ़िया से बेहतरीन पूरी कंप्लीट हो गई है गाड़ी। ठीक है भाइयों, तो अब ट्रायल लेने की तो कोई ज़रूरत है नहीं, फिर भी हम नॉर्मली चला के देख लेंगे उसको। ठीक है भाइयों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जब तक के लिए थैंक यू।